बस दो यही बचे हुए हैं पैरट, क्योंकि इसका चूजा है एक मटकी के अंदर। आप लोगों को मैं दिखाती हूँ। इसकी वजह से मैं इन्हें सेल नहीं कर पाई। ये देखिए, ये है मेल और ये डंडे पे बैठी हुई है फीमेल। इसके अंदर है चूजा, बस एक ही चूजा बचा हुआ है। अब इसके चक्कर में इसको हम सेल नहीं कर पाए। बाकी जो चूजे थे उन सबको हमने सेल कर दिया। अब मैं इन्हें रखना ही नहीं चाहती हूँ, इसकी वजह से मैंने सेल कर दिया। कहाँ गया चूजा? इधर देखिए।